10 अमेजिंग फैक्ट्स। नंबर 1, इंसान अपनी ज़िंदगी के 6 साल सिर्फ सपने देखने में बिता देता है। नंबर 2, मरने के बाद भी आदमी के रोंगटे खड़े हो सकते हैं। नंबर 3, एक कार लगभग 30,000 पुर्जों से मिलकर बनती है। नंबर 4, पहला वेबकैम कैम्ब्रिज में बनाया गया था और वो भी सिर्फ चाय के पतीले पर नज़र रखने के लिए। नंबर 5, अमेरिकी लगभग हर 4 साल बाद अपनी जॉब बदल देते हैं। नंबर 6, जापान में 50 लाख से भी ज़्यादा वेंडिंग मशीन्स हैं। नंबर 7, सबसे ज़्यादा जीने वाले जुड़वा लोगों की उम्र 62 वर्ष थी। नंबर 8, शुरुआत में हेरोइन ड्रग्स को खांसी की दवा बताकर बेचा जाता था। नंबर 9, वुड फ्रॉग नाम का मेढक स्वस्थ रहने के लिए सर्दियों में जम सकता है और गर्मियों में पिघल सकता है। नंबर 10, अमेरिकी व्यक्ति दिन में औसतन 16,000 एडवर्टीजमेंट देखता है। और ऐसे ही इंटरेस्टिंग फैक्ट्स पाते रहने के लिए आज का टारगेट सिर्फ 500 लाइक्स का, तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर करें। थैंक यू।